आपका स्वागत है। आज की प्रमुख खबर इस प्रकार से है। आयुर्वेद के अनुसार काली मिर्च की तासीर गर्म होती है। काली मिर्च में पेपरीन नामक तत्व पाया जाता है। यह तत्व औषधीय गुणों से भरपूर है। इसमें आयरन, पोटेशियम, मैग्नीशियम, मैंगनीज, जिंक, क्रोमियम, विटामिन ए और अन्य पोषक तत्व पाए जाते हैं। काली मिर्च युक्त दूध पीने से आपका वजन हमेशा कंट्रोल में रहेगा। इसके अलावा यह दूध हड्डियों को भी मजबूती देता है। इस तरह दूध में काली मिर्च मिलाकर पीने से सेक्सुअल समस्याओं के साथ ही कई अन्य शारीरिक परेशानियां भी दूर हो जाएंगी। काली मिर्च को यदि आप अधिक मात्रा में खाते हैं तो इससे आपके पेट में जलन होने लगती है, जिससे पेट से जुड़ी और भी कई अन्य समस्याएं होने का खतरा बढ़ जाता है। इसके अलावा यदि आप काली मिर्च अधिक खाते हैं तो कब्ज, दस्त और एसिडिटी जैसी समस्या भी हो सकती है। काली मिर्च खाने से स्किन में जलन, खुजली और लालीपन होने का खतरा होता है। आयुर्वेद के अनुसार काली मिर्च की तासीर गर्म होती है। काली मिर्च में पेपरीन नामक तत्व पाया जाता है। यह तत्व औषधीय गुणों से भरपूर है। इसमें आयरन, पोटेशियम, मैग्नीशियम, मैंगनीज, जिंक, क्रोमियम, विटामिन ए और अन्य पोषक तत्व पाए जाते हैं। काली मिर्च के फायदे त्वचा के लिए भी हो सकते हैं। दरअसल काली मिर्च के उपयोग से बने तेल में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, जो त्वचा को स्वस्थ रखने का काम कर सकते हैं। इसके अलावा यह एंटी एजेंट की तरह काम कर सकता है, मुहासे कम कर सकता है और विटिलिगो, झुर्रियों व काले धब्बे को कम करने का काम कर सकता है। सर्दी खांसी समेत इन दिक्कतों से हैं परेशान तो काली मिर्च का सेवन है फायदेमंद। ताज़ा तरीन खबरों के लिए अजी न्यूज़ को देखते रहें।